किसान वीरों सत श्री अकाल। मेरा नाम है दर्शन सिंह और आपका फार्मिंग लीडर चैनल पे वेलकम करता हूं। किसान वीरों, मुझे सबसे ज़्यादा एक सवाल मिलता रहता है कि मैं डेयरी फार्मिंग शुरू करनी है, कैसे करें और किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, बफेलो से करें, काऊ से करें, कितना पैसा बचता है। और इंटरनेट पे बहुत सारी वीडियो है कि डेयरी फार्मिंग शुरू करें, करोड़ों कमाएं, लाखों कमाएं, लेकिन सारी वीडियो पॉजिटिव साइड दिखाती है, कोई भी वीडियो नेगेटिव पार्ट नहीं दिखाती कि हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कौन सी गलतियाँ हमें नहीं करनी चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी है। मेरे हिसाब से मैं सबसे पहले, वैसे तो मैं इस पर पूरी सीरीज बनाऊंगा, आपको बहुत से जो सक्सेसफुल फार्मर है, डेयरी फार्मर है, उनसे भी मिलवाऊंगा, लेकिन मेरा जो सबसे पहला पार्ट है कि इसमें जो कुछ गलतियां हैं उनके ऊपर में हमें ध्यान रखना चाहिए। मैं कुछ पूरे टू दी पॉइंट डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको कोई भी नुकसान हो। चलो किसान वीरों शुरू करते हैं। और जो किसान वीर हमारे चैनल पर पहली बार आए वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और पास वाली घंटी भी जरूर दबाएं। किसान वीरों, सबसे पहले हमें यह समझना है कि हमें डेयरी फार्मिंग क्यों करनी है। ज़्यादा पैसा कमाना है इसलिए करनी है, और ज़्यादा पैसा इसमें इसकी काफ़ी फील्ड है, पूरा एक किस्म से बहुत बड़ा फील्ड है कि इसमें पैसे आप कई तरीके से कमा सकते हैं। और जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दूं, एक तो आप पशुओं का व्यापार करके मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। नंबर 2, आप इसके बायो प्रोडक्ट बना के, जैसे कि दूध से दही, मक्खन, घी वगैरह बना के उसमें भी बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और तीसरा ये होता है कि आप खुद दूध बेच के, थोक में दूध बेच के वैसे पैसा कमा सकते हैं। नंबर 4, आप ब्रीडिंग में काम करके सीमन वगैरह बेच के वैसे पैसा कमा सकते हैं। और भी इसकी बहुत सारी कैटेगरी हैं। आप पहले ये डिसाइड कर लें कि आपको सूट कौन सी करती है, क्योंकि मेरे हिसाब से अर्बन एरिया को छोड़ के दूध की डिमांड बहुत कम है, और अगर कहीं दूध की डिमांड है वहीं पर ही रेट है, अच्छा रेट मेरे हिसाब से मेरे गांव में भी दूध का रेट बहुत कम है। दूध का रेट मैं आपको इसलिए मैटर कर रहा हूं क्योंकि 90% लोग पशुओं से सिर्फ दूध बेचने का टारगेट ही रखते हैं। लेकिन आज जब तक आपका टारगेट क्लियर नहीं होगा ना कि आपको करना क्या है, वो आपका प्रोडक्ट क्या है, इसके लिए आप इसका डिसीजन ले लें। इसके लिए आप, अगर आप दूध बेचना चाहते हैं तो आप अपने जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा आपको रेट मिल सके उसका इंतज़ाम कीजिए। आप डेयरी फार्मिंग भी शुरू कर लोगे और दूध भी उत्पादन आप ले लोगे, अगर आपको बाद में रेट ना मिले तो आपका सारा सिस्टम ही फेल हो जाएगा। आपका डेयरी फार्मिंग सक्सेसफुल हो गया लेकिन आपका दूध के प्राइस के कारण आपका वो फेल हो गया। मेरा एक ऐसे किसान वीर है जिसको मैं कुछ दिनों में आपसे मिलवाऊंगा, वो सिर्फ 25 गायों के दम पे 100 गायों से भी ज़्यादा इनकम ले लेते हैं। क्यों ले लेते हैं? उनके जो HF गाय का दूध का रेट है वो 44 रुपीज़ लगता है आम तौर पे, और उनका पूरा साइंस है उसको मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा। पहले तो आप इसका क्लियर कर लें कि आपके वहाँ पर दूध का अच्छा रेट मिलता है, तभी आप दूध वाली फील्ड में आए। और जो दूसरी व्यापार वाली फील्ड है वो तो उसके लिए तो सिर्फ दिमाग चाहिए बहुत सारा, और वो उसमें तो सक्सेसफुल बंदा हो ही जाता है क्योंकि पशुओं में बहुत पैसा बचता है। और ब्रीडिंग के लिए तो आपको बहुत सारी नॉलेज चाहिए, तभी आप उसको कर सकते हैं। नॉलेज और अच्छी मार्केटिंग, तभी उस पर आप काम कर सकते हैं। उससे रिलेटेड भी मैं आपको एक किसान वीर है उनसे भी मिलवाऊंगा। चलो, और किसान वीरों जो दूसरी बड़ी बात होती है कि आपने डिसीजन ले लिया कि आपको क्या काम करना है, आपको दूध बेचना है, बायो प्रोडक्ट बेचना है, या आपको पशुओं का व्यापार करना है। उसके बाद आप डेयरी फार्मिंग शुरू करना चाहते हैं कि आप कौन सी गलती ना करें। हमेशा कम से कम खर्चा करें, छोटे से बिल्कुल सामान्य, सिर्फ 5 पशुओं से कहूँगा मैं तो, सिर्फ आप 5 पशुओं से शुरू करें और महंगे पशु कभी भी ना लें। कई बंदे सोचते हैं हम अच्छी नस्ल के पशु ले लेते हैं, अगर आप भैंस 50,000 में ही मिल जाती है 10 लीटर वाली, हम तो मुर्रा लेंगे जी, 1.25 लाख में मिलती है। ऐसी मैं भी अपने चाव में जुनून में 1,27,000 की भैंस मुर्रा ले आया था, लेकिन वो तो मुझे पता है कि उसकी मैंने कैसे कॉस्ट निकाली, नहीं निकली तो उसको बेचना ही पड़ा। आप अपने लोकल पशु लें। और अब अगर आप सोच रहे होंगे कि आपको गाय में ज़्यादा फ़ायदा है या भैंस में ज़्यादा फ़ायदा है, आप वो पशु रखें, आप 50-50 भी रख सकते हैं, जिससे कि आप अपनी प्रोडक्शन कॉस्ट लगाकर आप पैसे बचा लें। आप इसका हमेशा ध्यान स्टार्टिंग में ये होना चाहिए कि हम पैसे कैसे बचाएं, ठीक है ना।
पैसे कैसे बचाएं, हमारी कॉस्ट है वो कैसे कम रहे। इससे रिगार्डिंग जो प्रैक्टिकली मेरे दोस्त हैं उनसे भी मैं आपको मिलवाऊंगा कि वो ऐसा कैसे कर पाते हैं। और बहुत से किसानवीर सोचते हैं मैं अच्छा शेड बना लेते हैं एडवांस लेवल का। एडवांस लेवल के शेड की ज़रूरत है, लेकिन मैं मानता हूँ, लेकिन आप वो तभी बनाएं जब आपका सिस्टम बिल्कुल सेट हो चुका है। उससे पहले बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपना बेसिक सेट बनाएं, ठीक है, जिसमें अभी कॉस्ट कम रहे। कॉस्ट कम आप कैसे कर सकते हो शेड की? आप कबाड़िए से कुछ सामान लें, ठीक है। आप जहाँ से कहीं कोई डेयरी फार्म बंद हुआ है वहाँ से जाके उसका पुराना शेड वगैरह ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप उसको पहले अच्छे से उसका चेक कर लें कि उसमें कोई बीमारी शमारी तो नहीं आई थी उस फार्म में, ठीक है ना। आप इन बातों का ध्यान रखें। आप किसान वीरों, पहली बात क्लियर होने के बाद कि आपका टारगेट क्या है। दूसरी बड़ी बात है आपको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बिल्कुल कम रखना है, ठीक है। और तीसरी बड़ी बात आती है कि आपको लेबर प्रॉब्लम की। बहुत से किसान वीर सोचते हैं कि हम बड़ा डेयरी फार्म शुरू कर लेते हैं और लेबर वगैरह आ जाएगी। लेबर रखना एक मेरे हिसाब से बहुत मुश्किल काम है। आपको लेबर को एडजस्ट करना बहुत बड़ा काम होता है। बहुत से किसान वीर डेयरी फार्म शुरू कर लेते हैं, पीछे से लेबर भाग जाती है, उनका डेयरी फार्म ठप हो जाता है। आप इस हिसाब से सेटअप बनाएं कि आपको खुद सारा कुछ करना आता हो। आप 5 पशु से शुरू करेंगे ना तो आपको सारी A to Z नॉलेज हो जाएगी 1 साल के अंदर अंदर कि आपका डेयरी फार्म आप कैसे बढ़ा सकते हैं, कैसे रख सकते हैं। अगर आप 0 से शुरू कर रहे हैं तो आप कभी भी ज़्यादा पशु ना रखें। आप लेबर की समस्या को हमेशा ध्यान में रखें, आहिस्ता आहिस्ता एडवांस हो जाएं। आप अपने ऊपर डिपेंडेंसी आहिस्ता आहिस्ता कम कर दें, लेकिन आपको पूरी नॉलेज A to Z होनी चाहिए। आप किसी लेबर के भरोसे 12 हर समय नहीं रह सकते। किसान वीर ये सोचते हैं कि बहुत बार एक ये भी बड़ी गलती हो जाती है कि नस्ल से रिलेटेड वो सोचते हैं कि हम HF नस्ल की गाय ले लेते हैं जो कि 30 लीटर दूध भी आराम से दे देती है। जर्सी नस्ल ले लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि उनकी मेडिकली प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। अगर वो गाय आसानी से मर भी सकती है, वो बीमार हो गई, उसमें बहुत ज़्यादा मेडिकली खर्चा भी हो जाता है। अगर आप स्टार्टिंग में काम कर रहे हैं तो आप हमेशा या तो दोगली गाय लें, मतलब कि जो अभी प्योर HF ना हो और प्योर जर्सी वगैरह ना हो, तो आप इस चीज़ का भी ध्यान रखें। किसान वीरों, आप स्टार्टिंग में काम कर रहे हैं तो आप अपने भरोसे वाले बंदे से ही पशु लें, क्योंकि आपको इतनी नॉलेज नहीं होगी कि आप कैसा पशु ले रहे हैं, उसमें क्या कमी है क्या नहीं है। आपको पशु की पहचान होना भी बहुत ज़रूरी है। आप ध्यान रहे अपने अपने काम के अकॉर्डिंग ही आप पशु लें, महंगा पशु कभी ना लें। बहुत बड़ी गलती होती है कि हमारी डेडिकेशन की, हमारी ध्यान की। कई बार हमें जुनून होता है कि हम डेयरी फार्म शुरू कर लेते हैं और कुछ दिनों के बाद हमें उसमें थोड़ा बहुत घाटा दिखाई देने लगता है, हम डेयरी फार्मिंग फिर भागते हैं उससे। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि किसान वीरों आप ये सोच रहे होगे कि इसमें शॉर्ट टर्म आपको बहुत ज़्यादा इनकम मिल जाएगी, ऐसा नहीं है। लेकिन इसमें थोड़ा समय लगता है, लेकिन ये बहुत अच्छी फील्ड है। आप इसमें अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं अगर आप इसकी, मैंने आपको फेस बताए, अगर आपके ये क्लियर है तो आप इससे आगे जा सकते हैं। आप अपने डेयरी फार्म को फिर बड़ा भी कर सकते हैं। आपको प्रोडक्शन रेट कम रखना है, जो प्रोडक्शन आपको कॉस्ट आती है, खर्चा आता है, वो आपको कम रखना है, मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा रखना है। और आपको जो पहले पूंजी लगानी है वो बहुत ही सीमित लगानी है। अगर आपको कोई बिल्ड करनी पड़ रही है, अगर आप दुकान चलाना चाहते हो डेयरी फार्मिंग की, आप पहले किराए पे चला के देखें, ठीक है ना। आप अपना खुद से कम पूंजी रखें, मेरे कहने का मतलब ये है, ठीक है ना, क्योंकि मैं इसको खुद फेस कर चुका हूँ। मैंने अपनी डेयरी फार्मिंग को इसने बड़े लेवल पे इसलिए नहीं बढ़ाया क्योंकि हमारे यहाँ दूध की जो रेट है बहुत कम मिलता है। जब मेरा दूध अच्छे रेट बिकेगा फिर मैं डेयरी फार्मिंग अच्छे से करूँगा, उसके लिए भी अलग से प्रैक्टिस जारी है। किसान वीरों, डेयरी फार्मिंग का पहला प्रैक्टिकल था हमारा आज ये। मैंने आपको बिल्कुल टू दी पॉइंट बताया है। आप मुझे कमेंट करके आगे बताएं कि आपको आगे किस टॉपिक पे से रिगार्डिंग वीडियो चाहिए। मैं उससे रिगार्डिंग आपको पूरी मदद करूंगा आपको कि उसी टॉपिक पे आपको पूरी डिटेल के साथ वीडियो बनाई जाए। आज की सिर्फ वीडियो बेसिक थी, इस पर मैं पूरी डिटेल में एक सीरीज करना चाहता हूँ। किसान वीरों, जो इसके अगले प्रैक्टिकल हैं इसमें मैं आपको किसानों से मिलवाऊंगा जो कि शाहीवाल गाय से भी डेयरी फार्मिंग बड़े अच्छे से मुनाफे में कर रहे हैं और HF गाय से भी बहुत अच्छे मुनाफे से कर रहे हैं। और आपको ऐसे किसानों से मिलाऊंगा जो कि 25 गायों से
100 गायों से भी ज़्यादा मुनाफा ले रहे हैं 100 गायों के डेयरी फार्म से, वो भी उनकी कला, वो भी मैं आपको पूरे उनके राज बताऊंगा। बस आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके आप मुझे अपने जो आपके जो सवाल हैं वो आप ज़रूर बताएं, और आप जो चाहते हैं वो भी बताएं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको उनके सभी जवाब आपको दे दूं आपके अगले पार्ट्स में। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। और जो किसान वीर हमारे चैनल पे नए आए थे वो चैनल को अब तो सब्सक्राइब करो, और क्योंकि मैं आपको ऐसी वीडियो डेली लेके आता रहता हूं। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में।